नमस्कार। लगातार होने वाली भयंकर तंग करने वाली खांसी के लिए एक बढ़िया नुस्खा बताने जा रहा हूँ, कृपया ध्यान से सुनें। अनार का जूस 150 ml, अदरक का जूस 20 ml। इन दोनों जूसों को 5 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं और फिर छान कर ठंडा करके सुबह दोपहर शाम तीनों समय 50-50 ml सेवन करें। 4-5 दिन आप सेवन करें, फिर देखें कि आपकी भयंकर से भयंकर खांसी ठीक हो जाएगी।